नानी दादी जो बहुत शौक से हमारे लिए जो कहवा बनाती थी, आज हम अपने बच्चों के लिए बनाते हैं। सर्दियों का मौसम आ गया है, बहुत ही खुश्क मौसम है। इसके में बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं, गले खुश्क हो रहे हैं, खांसी है, बलगम है, नज़ला ज़ुकाम है जो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। वो ये कहवा ठीक करेगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा, इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अच्छा, इस कहवे की जो रेसिपी है, यकीन करें कि कहवा ऐसी चीज़ है जो हर घर में बनाया जाता है और बहुत शौक से पिया जाता है और हर बीमारी इससे दूर हो जाती है। अच्छा, कहवा बनाने के लिए जो इसके बीच में चीज़ें ऐड होगी वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही ईजी है, जो हर घर में मौजूद होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। इसके बीच में जो चीज़ें ऐड होती हैं वो सब घर में मौजूद होती हैं। मैं आप लोगों के लिए कोई भी अच्छा, ऐसी अच्छा, ठहरो। मुश्किल चीज़ नहीं हिंदी लेके वर्ज़न आई इंग्लिश की बुक जो चाहिए आप थी, तो अपनी हिंदी परेशान हो वर्ज़न जाएँ। चाहिए। अच्छा, कुछ बहनें होती हैं वो अदरक इंग्लिश को का काट के इसी तरह बॉयल कर लेती हैं। मैंने बिल्कुल इस तरह नहीं करना। साफ सी अदरक आपने ले लेनी है। आपने जितनी भी इसके बीच में ऐड करनी है आप कट कर लें। कट करने के बाद अच्छे तरीके से इसको धो भी लें। अगर इसको छील के ना धो भी सकते हैं। धोने के बाद हमने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद इसको मैंने कूट लिया है। अच्छा, कूटने के बाद इसके बीच में मैंने ऐड करनी है जो है ना सब्ज़ इलायची 3, जो है ना इसके बीज निकालें, ठीक है। इसके बाद मैंने जो है ना दालचीनी के टुकड़े ऐड करने हैं। दालचीनी के टुकड़े ऐड करने के बाद इसमें जो है ना मैंने काली मिर्च इसलिए ऐड करती हूँ ताकि हमारे गले में जो ख़राश है वो ख़त्म हो जाए। और मोटी मिर्च गरम मसाले वाली वो भी हमने इसको तोड़ के इसके बीच में से दाने जो है ना हमने निकाल लेने हैं। अच्छा, इसके बीच में हमने 3 से 4 अदद हमने पानी ऐड कर देना, ठीक है। आपने जितना बनाना है आप उसमें पानी ऐड कर सकती हैं। अच्छा, पानी ऐड करने के बाद हमने अच्छे तरीके से चम्मच को हिला लेना है। हिलाने के बाद इसके बीच में हमने जो कहवे की जो मैं इसको कहती हूँ डंडियाँ सी जो है ना वो मैं इसमें ऐड करती हूँ। कहीं से भी पता कर लें, मार्ट से पता कर लें, ठीक है। कहवे की जो पत्ती में इसको भी क्या कहा जाता है, मैं इसको कहती हूँ। और अच्छा, वो इसके बीच में डालने के बाद इसको हमने अच्छे तरीके से बॉयल करना है, ठीक है। इतना बॉयल करना है कि ये 2 कप रह जाए, ठीक है। अगर आपने 3 कप डाले हैं तो 2 कप रहने चाहिए, 4 डाले हैं तो 3, इतना इसको बॉयल करेंगे ये पक जाए। अच्छा, इसके बीच में मैंने जो है ना जब अच्छे तरीके से जब ये पक जाएगा तो इसके बीच में एक चुटकी एक मैंने जो है ना पत्ती एक ऐड कर दी थी। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप डालना चाहे आप डाल सकते हैं। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर दें, क्योंकि वो काली पत्ती जो होती है ना हमारे सीने में जो है ना बलगम है उसको निकालती है, नज़ला ज़ुकाम को जो है ना वो बेहतर करती है। अच्छा, इसके बीच में अब हमने इसमें ऐड करना है शहद डालते हैं, ठीक है। 1 चम्मच इसके बीच में हम शहद ऐड कर लेते हैं। अच्छा, कुछ लोग होते हैं इसके बीच में लीमू जिनको पसंद होता है वो लीमू भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसके बीच में जो है ना शहद डाला है। जो है ना अच्छा-सा शहद जो आपके पास हो वो आपने जो है ना इसके बीच में ऐड करना है। डालने के बाद आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है, ठीक है। मैंने इसके बीच में शुगर ऐड नहीं की। अगर आप शुगर ऐड करना चाहते हैं तो बेशक कर दें, क्योंकि मैंने इसके बीच में शहद ऐड कर दिया। अच्छा, ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपकी गले में बहुत ज़्यादा ख़राश है, खाँसी है, नज़ला ज़ुकाम है, इस शहद को बीच में डालें और 3 दिन के अंदर-अंदर अपना नज़ला ज़ुकाम को भगाएँ। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मुझे एक प्यारा-सा कमेंट्स किया करें और दुआओं में ज़रूर याद रखना है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा।